Assalamu alaikum, my beautiful YouTube family. How are you all doing? I'm hoping you're all doing well. आज मेरे घर में जो किडी पार्टी है उसके लिए मैं आपको दो तीन रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करी हूँ. ऑब्वियसली आई कैन नॉट शेयर ऑल द रेसिपीज़. तो ये जो है मैंने कैरेट्स लिए हैं, ऑलिव है, चीज़ है और इसके अंदर मैंने हाँ बीन्स हैं वो डाल के बना दिया है इसके लिए जो स्टफिंग है. और ये चिकन ब्रेस्ट पीसेस होते हैं उनके मैंने हाफ्स करके उनको बटरफ्लाई करके और इसके ऊपर मैंने पेपरिका, ब्लैक पेपर, सॉल्ट एंड मस्टर्ड पेस्ट थोड़ा सा डाला है. ये मैं आपको सालसा दिखा रही हूँ. आप किसी भी कंपनी का सालसा यूज़ कर सकते हैं. एंड इफ़ यू वांट द रेसिपी फॉर दिस सालसा आई एम गोइंग टू शेयर इट विद यू इन अनदर व्लॉग. और यहाँ पर ये चीज़ है मोज़रेला जो कि मैंने आपको दिखा रही हूँ कि मैंने ये यूज़ की है इसके अंदर जो स्टफिंग है. और इसमें ब्लैक ऑलिव्स हैं. और अच्छा ये लेमन या लाइम, इनफैक्ट आप लाइम यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा. लाइम आप तब यूज़ करेंगे वंस यू हैव स्टफ्ड द चिकन ब्रेस्ट पीसेस. जो बटरफ्लाई पीसेस हैं उनके अंदर आप उनको स्टफिंग डाल के उनको रोल अप्स बना के और यू हैव टू सेट इट इन अ कैसरोल डिश. एंड देन ऑन टॉप ऑफ इट यू हैव टू squeeze a lemon or a lime. मैं प्रेफर करूँगी lime because it has a flavor and an aroma to it. तो वो बहुत अच्छा उसका वो आता है because this is fiesta lime chicken roll up. तो मैंने जो अपना पूरा क्यूजीन का थीम रखा है दैट इज़ मैक्सिकन थीम. तो ये जो है दीज आर चिकन रोल अप्स, फिएस्टा लाइम चिकन रोल अप्स. और इसी तरह से मैं बाकी के भी बना लूँगी और पूरा जो मेरा डिश है उसको इस तरह से फिल कर दूँगी इसी चिकन रोल अप से. और उसके बाद इसके ऊपर आई विल स्प्रेड द सालसा ऑन टॉप ऑफ इट एंड देन आई एम गोइंग टू ऐड चीज़ ऑन टॉप ऑफ इट. उसके बाद इसको आपने 180 डिग्रीज़ के ऊपर अराउंड 10 मिनट्स, सॉरी 10 नहीं, अराउंड 30 मिनट्स के लिए अपर लोअर फ्लेम को ऑन करके तो आपने इसको फॉइल पेपर लगाकर इसको बेक कर लेना है. बिकॉज़ ये बेक ही होता है. और अनलेस आप इसको एक एक रोल अप को अलग अलग फ्राई करके फिर उसके ऊपर वो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं इफ़ यू लाइक इट दैट वे. और उसके लिए आपको ये करना होगा कि आपको टूथपिक से इसको सिक्योर करना पड़ेगा. एंड ये देखिए मैंने पूरी डिश इसको सेट कर लिया है. इसके ऊपर आई एम जस्ट स्क्वीजिंग अ लेमन, सॉरी लाइम. और इसको इवनली मैं डिस्ट्रीब्यूट कर दूँगी सारे ताकि चिकन पीसेस जो भी हैं रोल अप्स हैं वो कवर हो जाए. और इसके ऊपर देन बस इसका जो नेक्स्ट स्टेप है दैट इज़ कवरिंग इट अप विद द सालसा सॉस. अब सालसा आप ख़ुद भी बना सकते हैं. मैंने आई हैव यूज्ड स्टोर बॉट बिकॉज़ मेरे पास बहुत सारा काम था इस दिन. मैंने अराउंड 7 to 8 डिशेस बनाए थे, डिज़र्ट्स 2 बनाए थे. तो ये इस तरह से स्प्रेड कर दूँगी मैं पूरा. और यू डोंट रियली हैव टू कवर इट अप, लेकिन इसके ऊपर आपने इसको स्प्रेड करके इसको थोड़ा सा अच्छी तरह से बस इस तरह से इवनली इसके ऊपर वो कर देंगे स्प्रेड. एंड दैट्स रियली इट टू इट. बहुत इजी है. यस इसकी थोड़ी सी वो होती है, प्रिपरेशन होती है. और उसके लिए आपको बस थोड़े से आप इसके अंदर कैप्सिकम, कॉर्न, ऑलिव्स, कैरेट्स, आपको जो भी वेजिटेबल्स पसंद हैं या आपके पास अवेलेबल हैं वो आप डाल के वो भी स्टफ़ कर सकते हैं. यू कैन इवन यूज़ सम अदर स्टफिंग इन इट. सिर्फ चीज़ कर लें, सिर्फ आप इस तरह से कर लें. मगर जो फिएस्टा लाइम चिकन रोल अप्स होते हैं उसके अंदर ये जो स्टफिंग है मैंने की है वो ही होएगी. अब मैं इसके ऊपर चीज़ डालने लगी हूँ जैसे कि मैंने आपको पहले बोला था. इसके बाद मैंने 2 डिज़र्ट्स प्रिपेयर किए थे. एक मैंने ब्लूबेरी डिलाइट की थी और दूसरी मैंने की थी कॉफ़ी डिज़र्ट थी वो. उसके अंदर बेसिकली आपको कोई भी कुकीज़ या बिस्किट्स लेके उनको यू हैव टू डिप इट इनटू
कॉफ़ी डाइल्यूट विद मतलब उसको पानी और कॉफ़ी को मिलाकर जो आप बनाते हैं उसका एक छोटा सा वो उसके अंदर आप जो है डिप करते हैं बिस्किट्स को और एंड देन यू जस्ट लेयर इट अप इन अ डिश और उसके ऊपर फिर जो है आप उसका whipped क्रीम एंड कोई भी आपकी जो स्प्रेड चीज़ है वो यूज़ करके और उसके अंदर आप अपना फ्लेवर डालते हैं लाइक आई एडेड just a pinch of maybe a tablespoon of this thing coffee and water dilute जो होता है वो और उसके साथ जो है मैंने उसको अच्छी तरीके से सॉरी आई ऑल्सो यूज्ड द स्वीट एंड कंडेंस्ड मिल्क आप वो नहीं यूज़ करने चाहते हैं तो यू कैन यूज़ शुगर और क्या कहते हैं कोई भी स्वीटनर आप यूज़ करने चाहते हैं वो कर लें एंड देन यू जस्ट हैव टू विप इट अप प्रॉपरली इतना विप कर लें कि वो प्रॉपरली जो है ना वो सेट हो जाए और वो थोड़ा सा स्टिफ पीक्स जैसे बन जाते हैं वैसे हो जाए एंड देन बस उसको वो कर लें यहाँ पर अभी मैंने शायद पहले वाला ये जो मैं बना रही हूँ दिस इज़ द ब्लूबेरी डिलाइट का बेस सो मैंने क्या किया है कि पाउंड केक चॉकलेट पाउंड केक और वनीला पाउंड केक मैंने रेडीमेड लेके इसके अंदर जो है वो बेस इसकी बनाई ली है और इस बेस के ऊपर जो है मैं वो जो कोई भी आप इसके ऊपर जूस डाल दें कुछ भी आपको इसमें लगता है तो यू कैन यूज़ इट आई हैव यूज्ड द पाइनएप्पल सिरप फ्रॉम द पाइनएप्पल कैन वो मुझे जो पाइनएप्पल जो है वैसे भी चाहिए था फॉर द सैलड सो आई यूज्ड द सिरप ऑन टॉप ऑफ दिस टू जस्ट यू नो sort of make it a little soggy and वो उसको absorb कर लेता है इसके अंदर तो आप इसके अंदर शुगर सिरप भी डाल सकते हैं कोई भी स्वीटनर कुछ भी इस तरह से मिल्क के साथ भी आप इसको कर सकते हैं ना तो अब ये अभी मैं बेस बना के मैं फ्रिज में रख रही हूँ एंड देन आई एम गोइंग टू विप द यू नो टॉप ऑफ ऑल दीज बोथ द डिज़र्ट्स लेटर ऑन नेचुरली अलग अलग तरीके से बनेगा दोनों क्योंकि मैंने उसके लिए जो है ब्लूबेरी डिलाइट के लिए ब्लूबेरीज़ को शुगर के साथ जो है थोड़ा सा हीट करके पैन के अंदर उसको ब्लूबेरीज़ को डाल के तो मैंने उनका उसका एक छोटा सा कॉन्सेंट्रेट बना लिया था लाइक अ जैम सॉर्ट ऑफ अ थिंग सो दैट मैं उसको विप्ड क्रीम और ये क्रीम चीज़ के साथ कोई भी क्रीम चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं यू कैन यूज़ मैस्करपोन यू कैन यूज़ फिलाडेल्फिया यू कैन यूज़ एनी पार्क क्राफ्ट कोई भी आप यूज़ करेंगे तो वो उसके अंदर जो सॉल्ट होता है वो उसको थोड़ा सा वो कर देता है बिकॉज दैट्स थोड़ा उसमें शुगर तो नहीं मगर मैंने उसको वैसे ही कॉन्सेंट्रेट कर दिया थोड़ा सा एंड देन उसके साथ मैंने उसको करना है तो एनीवेज दिस वन इज़ फॉर द कॉफ़ी डिलाइट ये वो देखिए मैंने आपको कॉफ़ी डाला है अराउंड अ टेबल स्पून ही फुल टेबल स्पून और उसमें गर्म पानी के अंदर उसको थोड़ा सा वो कर दिया है और उसको अच्छी तरह मिक्स करके नाउ आई एम जस्ट डिपिंग द मैरी बिस्किट्स आप कोई भी बिस्किट्स यूज़ कर सकते हैं आई यूज्ड द मैरी बिस्किट्स और इसको बस मैंने दोनों साइड से थोड़ा सा बस डिप किया है आई डोंट वांट टू प्लेस इट इन द this mixture for a lot of time because वो वरना फिर वो उसी में टूट के वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा तो बस इस तरह से आप इसकी बेस बना लेंगे आपने उसकी बेस थोड़ी थिक करनी है तो आप उसके ऊपर कर लें जैसे मैंने 2 लेयर्स बना दी थी मिडल में जो गैप्स हैं उनको भी मैंने फिल कर दिया था एंड इस तरह से मैं करके इसका बेस बना के इसको भी मैं रेफ्रिजरेट कर दूँगी इन द मीन वाइल फिर आई एम गोइंग टू यूज़ मेक द यू नो द मेन dessert for the layers for this right ये अब मैंने क्रीम चीज़ यूज़ कर रही हूँ और इसके साथ में इसमें हाफ अ टिन ऑफ स्वीट एंड कंडेंस्ड मिल्क कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं आप शुगर यूज़ कर लें इसकी बजाय और उसके साथ इसको पहले मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी विद अ मिक्स दैट थिंग वो जो केक मिक्सर होता है ना उससे और उसके बाद उस ऑन टॉप ऑफ दैट आई एम गोइंग टू ऐड द विपिंग क्रीम चिल्ड विपिंग क्रीम ऑफ कोर्स और उसके साथ अच्छी तरह से जब तक के स्टिफ पीक्स नहीं बन जाए आई एम गोइंग टू ऐड अ लिटिल बिट ऑफ वनीला एसेंस एज वेल इससे पहले मैं भूल जाऊँ उसमें वनीला एसेंस मैंने दोनों में भी डाला था
तो उसके साथ जो है ना एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है उसके अंदर, और उसके अंदर कोई भी टेस्ट इस तरह से अजीब सा नहीं लगता। एनीवेज दिस इज़ वेरी इजी, दीज डिज़र्ट्स आर सिमिलर, मगर सिर्फ फ्लेवर्स डिफरेंट हैं और बेस डिफरेंट है। तो आप इस वीडियो को देखें, आपको समझ आ जाएगी कि मैं क्या कर रही हूँ। इसीलिए मैंने जो है पहले बेस दोनों बना के वो मैंने अलग से फ्रिज में रख दिए, और अब मैं बारी बारी इन दोनों के लिए ऊपर की उनकी टॉपिंग बना दूँगी। तो कोई भी आप मेरी ये व्हिप्ड क्रीम भी ज़रा स्वीट वाली थी, तो इसलिए मैंने जो छोटा टिन होता है, आई एडेड ऑलमोस्ट 100 ग्राम्स ऑफ दिस स्वीटेंड कंडेंस्ड मिल्क, क्योंकि मेरी जो व्हिप्ड क्रीम थी वो भी बहुत ज़्यादा स्वीटेंड थी। आई एम सॉरी, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन स्वीटेंड थी। तो बस आप इसको अब अच्छी तरह से जो केक मिक्सचर होता है उसके साथ इसको व्हिप कर लेंगे, और फिर उसके बाद आप इसके ऊपर प्लेस कर देंगे वो जो आपकी बेसिस है। तो दैट्स रियली इट। और उसके बाद एक्चुअली मैंने बहुत सारी डिशेस बनानी थी, तो मैंने सिर्फ ये आपको इसका वो दिखा दिया है थोड़ा बहुत रेसिपी। अगर आपको डिटेल्स चाहिए एज टू उसके कितने पोर्शंस ऑफ हर इंग्रेडिएंट का कितना कितना मैंने वो डाला है, तो आई लेट यू नो इन अनदर व्लॉग। इंशाल्लाह अभी रमज़ान आने वाला है, and there'll be a lot of recipes. Inshallah, I'll be posting a recipe daily, and there is a lot happening at home as well, so I'm busy in that as well. तो inshallah उसके लिए भी आपको अपडेट करूँगी। और इंशाल्लाह आप बस देखें क्या होता है आगे। मेरे बहुत सारे हमारे प्लान्स हैं, मगर जो अल्लाह प्लान करता है दैट इज़ द बेस्ट प्लान, एंड आई डोंट नो, इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे जो भी हुआ। और फ़िलहाल आप ये रेसिपीज़ देखें, उसके बाद रेसिपीज़ के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि कौन से कलर का हम, इनफैक्ट अपने थंबनेल में तो आपको नज़र आ ही गया होगा कि लाइलैक एंड लेवेंडर जो है मैंने थीम रखी थी फॉर द ड्रेस कोड। एंड मेरी जो थोड़ी बहुत टेबल डेकोर है वो भी मैंने उसी पर की। एंड देन आई ब्रॉट सम फ्लावर्स, लाइक फ्लावर पॉट्स मैंने लिए थे, तो वो नर्सरी से बहुत अच्छे रीज़नेबल रेट्स पे मिल जाते हैं। एंड देन आई प्लेस देम ऑन माय स्टेयरकेस, एंड आई created this flower arrangement with 2-3 pots। उसके ऊपर से मैंने flowers pluck करके तो मैंने बहुत प्यारा सा arrangement भी बनाया था। वो आप near the end उसको मैंने उसका एक क्लिप लगा दिए, और बाकी सब कुछ आपको नज़र आता रहेगा। आप ये जो देखें ये अपनी दूसरा बेस है, इसके लिए भी मैं इसके ऊपर मैं ये बेरी वाला जो है वो डाल रही हूँ मिक्सचर। जो ब्लूबेरी मिक्सचर मैंने बनाया था वो मैं इसके ऊपर प्लेस कर दूँगी, एंड देन आई एम गोइंग टू रेफ्रिजरेट इट ओवरनाइट। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैंने जो ये मेरी मैरिनेड है बहुत सारी डिशेस के अंदर, क्योंकि मैं मोस्टली मेरी जो डिशेस थी दे वर लाइक बेक्ड डिशेस, और जितनी भी मेरे ये दोनों डिज़र्ट्स थे इनको मैंने ओवरनाइट नेचुरली रेफ्रिजरेट करना होता है, तो एक दिन पहले बनाया। तो बस मैंने एक दिन पहले सारी मैरिनेशन, चॉपिंग और ये सारी जो चीज़ें वो सब कुछ करके रख लिया। एंड द नेक्स्ट डे बिकॉज इट वाज लंच, तो फिर मैंने इसको एक एक करके सारी डिशेस को बेक किया, और जिसको मैंने पकाना था वो पका लिया, और देन आई गॉट रेडी। एंड बहुत अच्छा लग रहा था, इतना मज़ेदार था, क्योंकि half of the ladies they were wearing white, and half of them were wearing either lilac or some shade of purple, lavender, और किसी ने मूव पहना। तो बहुत प्यारा सा वो एक लुक आ रहा था। तो बेसिकली बड़ा मज़ा आया, हम लोगों को इन्जॉय बहुत हमने किया। दीज लेडीज़ आर लाइक नेचुरली दे आर, मैं इन सब में
यंग हूँ, लेकिन क्योंकि हम लोग बीसी वगैरह डालते हैं तो फिर बड़ा मज़ा आता है। तो एवरी मंथ इस बीसी डालने से ये होता है कि आपने जो भी मंथली सेविंग की हुई है वो वापस इकट्ठा मिल जाती है, तो फिर आपको बड़ा वो होता है कि चलो कोई ना कोई काम आ जाता है। एक्चुअली यूजुअली यही होता है कि घर में ही कोई चीज़ ले के काम उसमें ही यूज़ हो जाता है। लेकिन एक तरीके से सेविंग हो जाती है, आपके ही पैसे आपको वापस सेव होकर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने ये मटन मसाला बनाया था, कढ़ाई नहीं थी ये, बट इट वाज लाइक मटन मसाला विद ग्रेवी। और ये भी बहुत अच्छा बना था। और Assalamu alaikum, my beautiful YouTube family. How are you all doing? I'm hoping you're all doing well. यही वो पहले वाली व्लॉग की कंटिन्यूटी है। आज दावत है, मैंने आपको बोला था कि I'm going to continue the vlog इसमें दावत के दिन तक। और अभी जो है मैंने सारी डेकोरेशन और सारा कुछ रेडी कर लिया हुआ है, डिशेस भी रेडी हैं। सो आई एम गोइंग टू शो यू अराउंड एंड आपको शायद पीछे नज़र भी आ रहा हो कि मैंने ये पूरा जो है मैंने एक थीम की है, लाइलैक एंड लैवेंडर। तो मैंने वो उसी थीम पर बेस्ड अपने भी ड्रेस पहना है। और फिर मैं अब आपको कैमरा को फ्लिप करके तो दिखाती हूँ जो मैंने डेकोर किया है। यहाँ पर मैं आपको अपना ड्रेस शो कर रही हूँ। मैंने ये रेडीमेड लिया था, मैंने आपको बताया। मैं एक दिन पहले गई थी टू गेट दिस ड्रेस। मैंने लाइलैक पहना था और उसके साथ मैंने जो दुपट्टा है और स्कार्फ है वो लेवेंडर कर लिया था। सो बेसिकली आई वाज वेयरिंग लाइलैक एंड लेवेंडर। इसके अंदर थोड़ा सा कलर डिफरेंट आ रहा है, बट इट वाज लुकिंग रियली नाइस। और ये मैंने पूरा जो सिटिंग अरेंजमेंट किया था, बिकॉज बहुत सारी लेडीज थी, तो मैंने आई पुश्ड बैक द सोफ़ाज़ एंड ब्रॉट अदर सोफ़ाज़ और सब, ताकि एक साथ बैठ सकते हैं। तो फिर मैंने टीवी लाउंज के अंदर ये सारा अरेंजमेंट सेटिंग कर लिया था। एंड ये एक रात पहले ही सारे जो है डेकोर किया था, यानी कि जो टेबल क्लॉथ वगैरह है वो लगा दिया था, डिस्पोजेबल जो मिलते हैं, और ये क्रेप पेपर से मैंने ये कर दिया। एंड देन ये जो चॉक बोर्ड्स होते हैं फॉर द लेबल्स ऑफ द डिशेस वो कर दिए थे। और ये देखिए सबके नाम मैंने लिख दिए थे। और बहुत सारी डिशेस थी मेरे हाँ में 1 2 3 4 5 6 7 डिशेस थी। सैंडविचेस अलग से थे। और बस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हो गया था। मैंने चिकन रोस्ट बनाया था, मेक्सिकन राइस बनाई थी, एंचिलाडास थे, मेक्सिकन बोट्स थे, फिएस्टा लाइम चिकन रोल अप्स तो आपको दिखाए मैंने, और चिकन एंचिलाडास। और क्या था, मेक्सिकन कैसरोल भी था। और बस ये फ्रूट पंच बनाया था बेरीज़ के साथ, जो सारी बेरीज़ को मैंने ब्लेंड करके, तो ये फ्रूट पंच है। लेकिन मैंने ये पूरा इसमें नहीं डाला, मैंने बाकी का फ्रीज़र में फ्रीज़ किया हुआ था, तो मैंने थोड़ी देर बाद इसमें डाला था, सो दैट नियर द टाइम वो गर्म ना हो जाए और ख़राब नहीं हो जाए। तो फिर मैंने इसको पूरा ऐड कर दिया था। थोड़ी देर बाद आपको पूरा देख लेंगे। ये फ्लावर अरेंजमेंट्स मैंने किए थे। और यहाँ पर मैंने ये पूरा जो साइड बोर्ड के ऊपर इस तरह से वो कर दिया था। सैलड भी मैंने मेक्सिकन बनाया था, बहुत अच्छा सैलड भी था। आप लोगों को रेसिपीज़ में इंटरेस्ट होएगा तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके पूछ सकते हैं कि रेसिपीज़ कौन सी आपको चाहिए। मैं आपको रेसिपीज़ इनकी इंशाल्लाह इन रमज़ान एक एक करके बता सकती हूँ। और रमज़ान के लिए भी दूसरी रेसिपीज़ ट्राई करेंगे इंशाल्लाह। थोड़ी सी चीज़ें मैंने फ्रीज़ कर ली हैं रमज़ान प्रिपरेशंस के लिए। वो लाइक इमली को पल्प निकाल के वो कर लिया है, लेमन को स्क्वीज़ करके मैंने क्यूब्स बना के वो कर लिए, फ्रीज़ कर लिए। ये देखिए मैंने ये स्टेयरकेस पे भी थोड़े-थोड़े पॉट्स रख दिए हैं, लेवेंडर, वाइट, लाइलैक, इस तरह करके। तो इट वाज़ लुकिंग रियली नाइस। तो मुझे फ्लावर्स का बहुत अच्छा लगता है जब इस तरह से कोई भी डिनर हो, लंच हो या कोई भी गेट टुगेदर हो, तो मेरा दिल करता है कि फ्लावर्स ज़रूर होने चाहिए। इट एनहांसेस द होल डेकोर। एंड यहाँ पर ये सब लोग, ये देखिए वाइट में थे, उनकी पिक्चर्स हैं। और ये सारी डिशेस हैं। ये मेक्सिकन बोट्स हैं। बोट्स की मैंने आपको लास्ट रमज़ान में भी बताया था, पोटैटो बोट्स के। तो ये चिकन रोस्ट है,
उसके साथ मैंने वेजेस रखे हुए हैं और ये मटन मसाला ग्रेवी है और इसके साइड पे कैसरोल है। तो जो पोटैटो बोल्स के बारे में मैं बता रही थी कि उसका जो बेस होता है वो तो वैसे ही होता है कि यू हैव टू parboil the potatoes first and then you cut it in halves और फिर उसके बाद उसको स्कूप आउट कर लेते हैं बीच में से एंड देन आई फ्राई इट एंड देन आई add the stuffing into it। तो मेक्सिकन की तो वही होती है बीन्स चिकन मैंने डाला था उसके अंदर मैरिनेटेड चिकन था पेपरिका और सॉल्ट एंड पेपर के साथ और उसके बाद उसको मैंने बना लिया हुआ था। उसमें बीन्स ऐड किए थे, कैप्सिकम था, स्प्रिंग अनियंस थे एंड ऑन टॉप ऑफ इट आई बल्कि उसके अंदर मैंने उसमें भी सालसा डाला था और ऊपर से मैंने चीज़ कर दिया था। और ये सारी पिक्चर्स हैं और आई एम होपिंग कि आप लोगों को आज का मेरा व्लॉग अच्छा लगा है। इफ़ यू लाइक्ड इट प्लीज़ शेयर इट एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड डू लाइक कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और बताएं आपको अगर मेरा ये व्लॉग अच्छा लगा है और आपको सब मेरी अरेंजमेंट्स भी अच्छी लगी हैं तो आई वुड रियली अप्रिशिएट इट। ये मेरा पूरा मैंने आपको फ्लावर अरेंजमेंट की एक अलग से क्लिप डाल के इसके अंदर आप लोगों के लिए लगाई है और इंशाल्लाह मैं अब रेगुलर व्लॉग्स बनाऊंगी इन रमज़ान भी और आप लोग के साथ शेयर करूंगी सब कुछ। सो until next time, Allah Hafiz from my side and keep watching my vlogs and continue sharing your love with me and बस आपको मैं बार बार यही बोल रही हूँ कि आप सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।